हेलो नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं जहां से आप अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, जिसमें कोई भी कॉपीराइट नहीं आ सकता, ना ही आपके लिए कोई भी कॉपीराइट दे सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये वाला साउंड इफेक्ट सुनिए, फिर ये वाला साउंड इफेक्ट सुनिए, फिर ये वाला साउंड इफेक्ट सुनिए। ये सभी के सभी साउंड इफेक्ट बिल्कुल फ्री में है, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हो और अपनी वीडियो के अंदर यूज कर सकते हो। जो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या फिर किसी भी वीडियो के अंदर हमें साउंड इफेक्ट की जरूरत पड़ती है, तो आपके लिए कभी कभी ऐसा होता है कि यूट्यूब से आप डाउनलोड करते हो या फिर किसी की वीडियो को डाउनलोड करते हो, वहां से साउंड इफेक्ट निकालते हो। लेकिन मैं आज आपके लिए एक ऐसी फ्री की वेबसाइट बताने वाला हूं जहां से आप बिल्कुल फ्री में साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बराबर मैंने अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दी। तो सबसे पहले हमें गूगल को ओपन करना है। जैसे हम गूगल को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद सर्च बार में हमें लिखना है माई स्टैंड। तो देख लीजिए मैंने लिख दिया माई स्टैंड। स्टैंड लिखने के बाद जो पहली वेबसाइट है इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। जैसे आप पहली वेबसाइट पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपकी वेबसाइट है वो खुल जाएगी। ठीक है, जैसे आप खुलोगे इस प्रकार से आपका इंटरफेस आ जाएगा। ये देख लीजिए कितने सारे साउंड इफेक्ट हैं, आपके लिए कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। जो भी आपके लिए साउंड इफेक्ट की जरूरत हो, ठीक है, वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। कैसे डाउनलोड करना पहले आप सुनिए एक बार। तो देख लीजिए ये वाले जितने भी साउंड इफेक्ट हैं आप डाउनलोड कैसे करोगे। ठीक है, ये देखिए, अगर आपके लिए ये वाली हेडिंग नीचे दिखाई दे रही होंगी, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपका इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ से आप नीचे हमारे लिए डाउनलोड MP3 का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो हमारा ये साउंड इफेक्ट है वो डाउनलोड हो जाएगा। जैसे क्लिक करते हैं ये देखिए डाउनलोड हो गया। ठीक है, ऐसे ही आप साउंड इफेक्ट अनलिमिटेड यहाँ से यूज कर सकते हो। ठीक है, काफी सारे साउंड इफेक्ट हैं। जैसे आप नीचे क्लिक करोगे तो बिल्कुल खत्म होने का नाम नहीं लेंगे। ये देखिए, तो देख लीजिए काफी सारे आपके लिए साउंड इफेक्ट यहाँ से मिल जाएंगे। ठीक है, जो भी आपके लिए साउंड इफेक्ट बढ़िया लगे उसे आप डाउनलोड कर सकते हो। आई होप आपके लिए समझ में आया होगा। छोटी सी वीडियो, इसे बहुत काम किया और लोगों के पास शेयर कीजिए। जो साउंड इफेक्ट को जिसके लिए नहीं मिलते हैं उनके पास शेयर कीजिए इस वीडियो को। तो बस आज के लिए इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।